Hello everyone. I welcome all the viewers in Amul, the Taste of India presents Facebook Live Cooking. A very good afternoon to all of you. I am Chef Jayanta Mondal from Global Group of Institutions, West Bengal. It is also situated in the industrial belt of Haldia. And last 23 years, we are in educational field and conducting various management courses. So, today I am here to prepare a very simple homemade recipe. So, before I start my preparation, I would like to thank Amul on behalf of entire global family for providing me such a wonderful platform to showcase my culinary skills. So, today I am going to prepare a very simple homemade recipe, that is Bharwal Paneer. The concept behind the dish is Andaj Wahi Soch Nahi. That means, Wahi Purana Ghata Khana Nahi Soch Mein Nahi Surat Mein Main Aapki Saamne Present Karne Ja Raha Hoon. So, before I start my preparation, I want to just give a brief about my dish. I have three major elements in my dish. Number one, that is stuffed paneer rolls. It is basically cottage cheese stuffed with dried fruits, apricots, dates, kismis, etc. And then it is crumbled with the cornflakes. After that, my second element is mango salsa. As you know, salsa is a Mexican dish, but we present this one in another form, that is in salad form. And my last element, that is cucumber dip, cucumber yani beetroot. We are preparing beetroot dip with yogurt. So just have a look on the ingredients. To prepare the stuffed paneer rolls, we need paneer. We are using Amul paneer only. Next, we need semolina, salt, a little bit of black pepper powder. Next, for stuffing, we need almonds, cashew nuts, walnuts, pistachio, apricots, dates, roasted jeera powder and kismis. And for my second element, for mango salsa, we use chopped ripe mangoes, chopped onion, tomato, capsicum, hara dhania, chili and lime juice. And we use a little bit of salt. For my third element, I use Amul Dahi and Kuchumbar Dahi. So now, I will start my preparation. So, first I will prepare the stuffed paneer rolls. And to prepare stuffed paneer rolls, first of all, I will take paneer, a little bit of paneer. Or you can use chhena instead of paneer, if you have chhena. आप छेना भी यूज कर सकते हो. उसके साथ मैं यूज करूंगा सेमोलिना और सूजी टू गिव ए परफेक्ट बाइंडनेस. आई यूज अ लिटिल सॉल्ट. नेक्स्ट आई यूज द ब्लैक पेपर पाउडर. थोड़ी सी ब्लैक पेपर पाउडर इसमें डालेंगे हम लोग अभी. काफी है. फिर इसको हम हाथ से अच्छे से मिक्स करेंगे. एंड वी जस्ट प्रिपेयर अ डो. ऑल्सो यू कैन यूज द टेबल टॉप. आप टेबल टॉप भी यूज कर सकते हैं. टेबल टॉप में आप क्या कर सकते हैं, टेबल टॉप में ये अच्छे से बहुत बढ़िया से होगा. आप इसको टेबल टॉप में ले लीजिए. फिर इसको अच्छे से अपना हाथ से इसको नीट कीजिए. एंड वी आर यूजिंग दिस पोर्शन ऑफ आवर हैंड, इट इज कॉल्ड प्लम. और इस पोर्शन से ये बहुत अच्छी तरीके से नीट होगा.
Like this way, you can knead your dough. Yes. By this way, there should not be any lumps. इसपे कुछ lumps भी नहीं जाएगा इसपे. So बहुत बढ़िया से हो रहा है ये. Okay. Our dough is almost prepared. आप इसको जितना अच्छे से नीट करेंगे दो उतना अच्छा बनेगा और आपका स्टफिंग भी उतना अच्छी से होगा. ओके, ऑलमोस्ट इट इज डन. नाउ वी जस्ट गिव द डो इनटू द बाउल. इसको हम बाउल में रख देंगे डो को. Now we just prepared our second element. Our second element is the stuffing. We just prepared the stuffing for the dough. And for the stuffing, we need chopped almonds. थोड़ा सा almonds लेंगे, थोड़ा सा chopped cashew nuts, थोड़ा सा walnuts. चॉप पिस्ताचियो, चॉप एप्रिकॉट्स, फिर लेंगे चॉप खजूर, फिर लेंगे थोड़ा सा किशमिश चॉप किया हुआ. Next, we just add a little bit of roasted jeera powder for get a good flavor. Okay. फिर हम इसको अच्छे से बढ़िया से मिक्स करेंगे स्टफिंग को. हो गया, देखिए बहुत बढ़िया से मिक्स हो रहा है. Excuse me, sir. There is a question is arise. Salini Srivastav said suji aur paneer ka ratio kya hai? You can add in 100 gram of paneer, 100 gram paneer mein aap 2 tablespoon suji use kar sakte hain. 2 tablespoon. It should be half, 50%. Agar aap use karenge paneer, uska 50% aap use karenge. Jitna paneer use karenge, utna 50% uska aap use karenge suji. ओके, सो एक स्टफिंग बहुत बढ़िया से बन गया है. अभी हम इसको अपना हाथ से अच्छे से सिलिंड्रिकल शेप देंगे. सिलिंड्रिकल शेप में इसको रोल करेंगे. अभी हो गया हमारा एक सिलिंड्रिकल शेप में हमारा स्टफिंग रेडी हो चुका. हमारा जो स्टफिंग है, एक स्टफिंग को डालने से पहले हमने और एक एलिमेंट बनाया, उसको हम ऐड करेंगे. वो है ग्रीन चटनी. सो वी जस्ट स्प्रेड आवर ग्रीन चटनी ऑन द पनीर. पनीर का जो फ्लैट बनाया उसका ऊपर हम ग्रीन चटनी अच्छे से अप्लाई कर देंगे. सो ऑलरेडी वी अप्लाइड द ग्रीन चटनी. ग्रीन चटनी बनाने के लिए आपको चाहिए थोड़ी सी हरा धनिया यानी कोरिएंडर लीव्स, आपको चाहिए मिंट लीव्स, थोड़ी सी चिली, थोड़ी सी आपको अमूल दही दे सकते हैं आप उसके अंदर. आप जिंजर, थोड़ी सी गार्लिक यूज कर सकते हैं. सबको एक साथ पेस्ट करके आप ग्रीन चटनी बना सकते हैं. फिर हमने जो फ्लैट किया पनीर, उसके ऊपर हमने ग्रीन चटनी अप्लाई किया, फिर इसमें हम स्टफिंग डाल देंगे. एंड टू रोल द पनीर यू शुड बी वेरी केयरफुल ऑन दैट टाइम. यू शुड नॉट फोल्ड द एल्यूमिनियम फॉइल. एल्यूमिनियम फॉइल जो आपका है वो फोल्ड नहीं होना चाहिए. आपको सिर्फ पनीर को लेना है
पनीर को लेके आपको पनीर को अच्छी तरीके से इसको फोल्ड करना है उसके साथ। आपका जो पनीर है वो थोड़ा फट भी सकता है, लेकिन आपको हाथ से इसको बहुत अच्छे से रोल करना पड़ेगा इसको आपको। और आप चाहे तो आप इसको ऊपर डास्टिंग भी कर सकते हैं, डास्टिंग आपका जो डास्टिंग के लिए थोड़ा सा मैदा भी आप ला सकते हैं, इसको आप डास्टिंग भी कर सकते हैं इसको, ठीक है। तो हमारा जो पनीर था उसको हमने रोल कर लिया भाई, ठीक है। रोल करने के बाद हम इस पे थोड़ा सा आप चाहे तो डस्टिंग भी कर सकते हैं। तो देखिए एक रोल बन गया अच्छे से। सो अभी हम क्या करेंगे, ये जो एल्युमिनियम फॉयल है इसको हटा देंगे। हमारा देखिए हमारा रोल बन चुका है। सो रोल बनने के बाद हम अगले करेंगे, हमने पहले से थोड़ा सा स्लूरी बना के रखा है। स्लूरी दोज आर वेजिटेरियन, दोज आर नॉट हैविंग एग्स, जो एग नहीं खाते वो स्लूरी यूज कर सकते हैं। ये बेसिकली एक मिक्सर है वाटर और मैदा का, इसको हम क्या करेंगे अप्लाई करेंगे ऑन पनीर, पनीर का ऊपर उसको हम हाथ से अच्छे से अप्लाई कर देंगे। अप्लाई करने के बाद इसको हम जो हमारा कॉर्नफ्लेक्स है कॉर्नफ्लेक्स में इसको हम रोल करेंगे। फिर इसको थोड़ा सा टेबिंग टॉप साफ कर लीजिए, फिर जो हमारा कॉर्नफ्लेक्स है कॉर्नफ्लेक्स में इसको हम रोल कर देंगे। देखिए ये बहुत बढ़िया से कॉर्नफ्लेक्स में रोल हो चुका है। अभी इसको अच्छे से क्रामिंग कीजिए। हो गया हमारा क्रामिंग हो गया, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट इट इज डन। देखिए हमारा क्रामिंग भी हो चुका है, इसको हम रख और राइस एक हमने जो यूज किया वो पका हुआ आम है, राइस मैंगोज है, आप कच्चा मैंगो भी यूज कर सकते हैं। उसमें डालेंगे चॉप ऑनियन, चॉप टोमेटोज, चॉप कैप्सिकम, हरा धनिया, चॉप्ड ग्रीन चिली, और हम डालेंगे इसमें थोड़ा सा लेमन जूस। देखिएगा इसमें जो नींबू का जो सीड्स है वो ना जाए इसके अंदर, और गया तो उसको आप निकाल सकते हैं, निकाल के उसको रख देना है। सो इसको अभी हम मिक्स करेंगे बढ़िया तरीके से। देखिए इसका जो कलर है कलर उभर के आ रहा है, बहुत अच्छे सा अच्छा सा कलर है इसमें। इसमें आप डाल सकते हैं थोड़ा सा सॉल्ट, ठीक है। इसका जो कलर है कलर उभर के आ रहा है, इसका कलर बहुत बढ़िया कलर है। आई थिंक दोज आर मैंगो लवर्स, जो मैंगो पसंद कर सकते हैं उनको बहुत अच्छा लगेगा। हमारा तीसरा जो एलिमेंट है उसी अंदर हमारा जो ऑयल है वो गर्म हो चुका है, हम उसमें डाल देंगे हमारा जो रोल है पनीर का। सो बी कंफर्म आपका जो पनीर का रोल है वो ना टूटे, एक गोल्डन ब्राउन होना चाहिए। ये फ्राई होते होते हम बना लेंगे हमारा तीसरा एलिमेंट जो है, वो तीसरा एलिमेंट बनाएंगे हम। तीसरा एलिमेंट हमारा है कुचुबड्डी, उसके लिए हम लेंगे थोड़ा सा दही, और उसमें लेंगे थोड़ा सा कुचुंबर और बीटरूट। देखिए इसका जो कलर है बहुत बढ़िया सा पिंक कलर उभर के आ रहा है, जो आपका जो डिश है उसको बहुत अच्छा सा एक कलर देगा।
और थोड़ी सी हम यूज करेंगे नाउ वी जस्ट स्टार्ट आवर प्रिपरेशन और प्रेजेंटेशन प्रेजेंटेशन के लिए एक प्लेट ले लेंगे हम हमारा पनीर भी ऑलमोस्ट पक चुका है थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन होने से हम इसको निकाल लेंगे उसी टाइम हम अपना जो प्रेजेंटेशन है वो भी स्टार्ट कर देंगे उसमें हम डाल देंगे अपना जो सलाड्स है थोड़ी सी सलाड्स बीच में देखिए इसका जो कलर है कलर उभर के आ रहा है बहुत अच्छा सा बढ़िया सा कलर हो गया हमारा पनीर भी पक चुका है अब अभी हम पनीर को भी निकाल लेंगे एक्सक्यूज मी सर वन क्वेश्चन इज जरा सर वर्बल का मीनिंग क्या है वर्बल मतलब भरा हुआ ठीक है मतलब स्टफिंग उसका अंदर जो स्टफिंग हम यूज कर रहे हैं वही भरा हुआ स्टफिंग इसका अंदर जो फिलिंग्स है अभी जैसे आपने देखा हमने इसका अंदर फिलिंग डाला तो यही मीनिंग होता है इसका भरा हुआ ठीक है सो उसके बाद हम इसको काट लेंगे गरम होता है इसको आप देख के जब करेंगे देख के कीजिएगा इसमें हम और एक डाल देंगे सो आवर डिश इज ऑलरेडी डन आप देख सकते हैं हमारी डिश इसके अंदर देखिए एक बहुत अच्छा सा स्टफिंग है बाहर देखिए एक पिंक कलर का बहुत अच्छा सा डीप है उसका ऊपर देखिए सालसा का एक सलाद है ठीक है इसका कलर बहुत आ रहा है अभी जो डिश है इस डिश के बारे में आपको बताऊं तो ये बाहर से बहुत अच्छा क्रंची है देयर शुड बी ए स्वीट एंड सावर कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा सा स्वीट एंड सावर का कॉम्बिनेशन है और इसका ऊपर जो है आपका सॉस जो है वो भी परफेक्टली बैलेंस है जो आपका टेस्ट बड्स जो है उसको परफेक्टली बैलेंस करेगा एंड अनदर वन थिंग दैट इज आई मस्ट से द पैंडेमिक सिचुएशन इज गोइंग ऑन सो आई रिक्वेस्ट ईच एंड एवरी व्यूअर्स ईट हेल्दी स्टे हेल्दी सो थैंक यू अमूल वंस अगेन थैंक यू ऑल द व्यूअर्स फॉर योर पेशेंस एंड for watching me thank you everyone देखिए तो है।